कोई भी इंसान आंखें खुली रखकर छींक नहीं सकता। देख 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 ट्राई करने लगा। सब्र रख ले भाई, अभी ट्राई करना बंद हो जाएगा। आखिर क्यों नहीं? गैस देखिए, जब भी हम छींकते हैं तो अपने आप आंखें हमारी बंद हो जाती हैं, बॉडी से ही होती हैं। क्योंकि जब हम छींकते हैं तो इतना ज्यादा प्रेशर लगता है कि अगर हमारी आंखें खुली रहती हैं तो जो आई बॉल है वो बाहर निकल सकती है। इसके बावजूद भाई हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती है। भले ये रेयर लगता है लेकिन हाँ ऐसा होता है और बॉडी अपने खुद को बचाने के लिए ऐसा काम करती है। अब ट्राई कर बेटा।